तो दोस्तों स्वागत है आपका एक और नए इंटरेस्टिंग वीडियो में। अगर आप इस चैनल पे नहीं हो तो चैनल लाइक सब्सक्राइब शेयर कर देना। दोस्तों आज मैं आपके लिए लाया हूँ ढेर सारे पेंसिल बॉक्स स्टेशनरी सेट कलेक्शन। जी हाँ दोस्तों, 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 है यार ये। तो चलिए एक एक करके देखेंगे हम। फर्स्ट है मेरे पास ये वाला डू योर बेस्ट वाला पेंसिल बॉक्स। यहाँ पे शॉर्पनर इसका ऐसा बंद कर दिया यार ये। यहाँ से इसमें हमें एक पेन एक इरेजर है यार ये, यहाँ से यूँ लगा दिया यार ये। यहाँ से इसमें हमें 1 to 9 टेबल दिया गया है यार ये, इसे ऐसा रख दिया यार ये। नेक्स्ट है मेरे पास BTS वाला पेंसिल बॉक्स। इसको यहाँ से ओपन कर रहा है यार ये। 1 2 3 4 5 6 7 8 9 है यार ये। यहाँ पे से ऐसा बंद कर दिया यार ये। यहाँ पे इसके पीछे हमें निकला है एक पेंसिल 2 पेंसिल है यार ये। नेक्स्ट है मेरे पास ये यूनिकॉर्न मैजिक वाला पेंसिल बॉक्स ये वाला। यहाँ से एक बटन है, इसका शार्पनर का कचरा है। यहाँ से ये इसे ऐसा बंद कर दिया यूँ। यहाँ से इसमें हमें 1 2 3 4 5 6 7 है यार ये। यहाँ से यूँ लगा दिया यूँ। पीछे हमें 1 2 3 पेना है यार ये, यहाँ से यूँ रख दिया यार ये वाला। नेक्स्ट है मेरे पास ब्लैक पिंक वाला पेंसिल बॉक्स। एक बटन यूँ से यूँ, इसे ऐसा ये एक पेंसिल 2 पेंसिल है यार ये, 1 2 है यार ये। यहाँ पे से ऐसा बंद कर दिया यूँ। पीछे हमें ये पर्स दिया गया है यार ये, यहाँ से यूँ। नेक्स्ट है मेरे पास ये यूनिकॉर्न मैजिक वाला पेंसिल बॉक्स ये वाला। यहाँ से यूँ एक शॉर्पनर यहाँ से ये लगा दिया यार ये। इसको यहाँ से ओपन कर रहा है यार ये। 1 2 3 4 5 है यार ये। यहाँ से 1 2 3 4 5 यहाँ से यूँ लगा दिया यार ये। यहाँ पे इसके पीछे हमें वैक्स क्रेयॉन एक बैच दिया गया है यार ये, यहाँ से यूँ लगा दिया यार। नेक्स्ट है मेरे पास कार वाला पेंसिल बॉक्स। ये शॉर्पनर एक इरेजर है यार ये। यहाँ पर एक इरेजर एक पेन है यार ये। यहाँ पे इसके नीचे क्रेयॉन 1 2 3 4 है यार ये। 2 3 4 यहाँ से यूँ लगा दिया है यार ये। नेक्स्ट है मेरे पास ये तुमसो सुमसो वाला पेंसिल बॉक्स। देख सकते हो यार ये। इसे यहाँ से ओपन कर रहा है यार। डोरेमोन का पेन, एक क्रेयॉन 2 क्रेयॉन एक ये क्रेयॉन एक स्केल है यार ये। 1 2 3 4 5 यहाँ पर इसे सही इसे लगा दिया यार ये। नेक्स्ट है मेरे पास हेलो किटी का ये पेंसिल बॉक्स ये वाला। शॉर्पनर एक इरेजर 6 क्रेयॉन्स एक पेंसिल 1 2 3 4 इसे ऐसा लगा दिया यार ये। नेक्स्ट है मेरे पास प्रिंसेस वाला पेंसिल बॉक्स। देख सकते हो A to Z 1 to 9 टेबल दिया गया है यार ये। इसमें एक शॉर्पनर एक इरेजर 6 क्रेयॉन्स है यार ये। एक पेंसिल 2 पेंसिल
एक स्केल है यार ये 1 2 3 4 5 6 यहाँ पे ये रख दिया यार ये। नेक्स्ट है मेरे पास हेलो किटी का ये पेंसिल बॉक्स A to Z 1 to 9 टोटल दिया गया है यार ये। शॉर्पनर, इरेजर, एक पेंसिल, दो पेंसिल, एक स्केल है यार ये 1 2 3 4 5 ऐसे लगा दिया यार ये। नेक्स्ट है मेरे पास ये वाला पेंसिल बॉक्स A to Z 1 to 9 टेबल दिया गया है यार ये। एक पेन, एक ये दिया गया है यार ये, एक शॉर्पनर, एक इरेजर, एक ये एक स्केल 1 2 3 4 5 6 रख दिया यार ये। नेक्स्ट है मेरे पास ये वाला पेंसिल बॉक्स देख सकते हैं A to Z 1 to 9 टेबल दिए गए हैं ये। इसमें हमें निकला है एक इरेजर, एक शॉर्पनर, एक और एक इरेजर, एक पेंसिल, दो पेंसिल, तीन पेंसिल, चार पेंसिल है ये 1 2 3 4 5 6 7 यहाँ से लगा दिया यार ये। नेक्स्ट है मेरे पास ये प्रिंसेस वाला पेंसिल बॉक्स ये वाला। इसमें एक इरेजर, एक मार्कर, एक शॉर्पनर, एक पेंसिल, एक स्केल, 2 3 4 5 ऐसे रख दिया यार ये। नेक्स्ट है मेरे पास एनिमल वर्ल्ड वाला पेंसिल बॉक्स। इसको यहाँ से ओपन कर रहा है यार ये। एक इरेजर, एक शॉर्पनर, 6 क्रेयॉन्स है यार ये, एक पेंसिल, एक स्केल वेल दी गई यार 1 2 3 4 5 इसे बंद कर दिया यार ये। नेक्स्ट है मेरे पास कार वाला पेंसिल बॉक्स हेलो किटी के देख सकते हैं यार ये। इसमें हमें निकला है एक पेंसिल, दो पेंसिल, तीन पेंसिल, एक इरेजर यहाँ पर और एक इरेजर। यहाँ पे इसके नीचे हमें निकला है स्केल, पेंसिल दिया गया है यार ये ऐसा। यहाँ से ये रख दिया यार ये यार। नेक्स्ट है मेरे पास ये हेलो किटी का ये पेंसिल बॉक्स देख सकते हैं यार ये। इसको यहाँ से ओपन कर रहा है ये। शॉर्पनर, क्रेयॉन 1 2 3 4 5 क्रेयॉन, एक स्केल, एक पेंसिल 1 2 3 4 यहाँ से यूँ लगा दिया यार ये। नेक्स्ट है मेरे पास ये हेलो किटी का ये पेंसिल बॉक्स। इसमें एक शॉर्पनर और एक इरेजर, एक पेंसिल, दो पेंसिल, तीन पेंसिल है यार ये 1 2 3 4 5 यहाँ से यूँ लगा दिया यार। नेक्स्ट है मेरे पास फ्रोजन फीवर वाला पेंसिल बॉक्स A to Z 1 to 9 दिया गया है यार। इसमें एक इरेजर, शॉर्पनर, पेंसिल दी गई है यार ये। जैसे यूँ इसे ऐसा रख दिया यार। यहाँ पर आप देख सकते हो 1 to 9 टेबल दिया गया है। नेक्स्ट है मेरे पास हेलो किटी का ये पेंसिल बॉक्स। इसको A to Z 1 to 9 टेबल दिया गया है यार ये। यहाँ पर इसे ऐसा लगा दिया यार ये, इसे ऐसा रख दिया यूँ। एक इरेजर, एक शॉर्पनर, एक पेंसिल, दो पेंसिल, एक स्केल है यार ये। वन टू थ्री 4 5 यहाँ पे ये लगा दिया यार ये। ऐसे ही रख दिया यार ये। नेक्स्ट है मेरे पास पैनो वाला पेंसिल बॉक्स देख सकते हैं यार ये। इसको यहाँ से ओपन कर रहा है यार। शॉर्पनर, एक इरेजर, एक पेंसिल, एक स्केल है यार ये। यहाँ पे 1 to 9 टेबल दिया गया है यार ये।
पे इसमें बुक, एक बैच दिया गया है यार, ये स्केल, पेंसिल, इरेजर, शार्पनर। नेक्स्ट है मेरे पास ये मरमेड वाला पेंसिल बॉक्स, तो यहाँ से ओपन कर रहा है यार ये। इसमें हमें 1 2 3 4 5 6 यहाँ पे पेन, और इसके नीचे ये दिया गया है यार यूँ, यहाँ पे ये इसे ऐसा लगा दिया है। नेक्स्ट है मेरे पास कार वाला पेंसिल बॉक्स, देख सकते हैं यार ये। एक पेंसिल, एक शार्पनर, एक इरेजर, एक मार्कर, एक स्केल है यार ये 1 to 9 दिया है यार ये, ऐसे ही लगा दिया यार ये। पेंसिल, शार्पनर, एक इरेजर, एक मार्कर, यहाँ से ही लगा दिया यार ये। नेक्स्ट है मेरे पास ये कुछ स्टेशनरी सेट वाला पेंसिल बॉक्स, A to Z 1 to 9 टेबल दिया गया है ये। यहाँ पे एक पेंसिल, 2 पेंसिल, एक स्केल है यार ये। ये सी लगा दिया यार। लास्ट में मेरे पास ये मरमेड वाला पेंसिल बॉक्स, इसमें हमने निकला एक इरेजर, शार्पनर, एक स्केल, एक मार्कर, 2 पेंसिल है यार। 1 to 9 टेबल दिए गए यार ये लगा दिया है यार ये। पेंसिल, एक इरेजर, शार्पनर। सो दोस्तों इस वीडियो के लिए आप सब्सक्राइब कर लीजिए। थैंक्स फॉर वॉचिंग, बाय।